कट निकलेगा वो साइकोलॉजिकली सेटिस्फाइंग है मेरे लिए। रिलैक्स भी मिलता है कट की आवाज के बाद। यस, उसके दो रीजन है। एक तो अगर मैल अलाइनमेंट सच्ची में है तो कट जब होता है तो ऑटोमेटिकली आदमी को एकदम से वहाँ पे रिलैक्सेशन मिलती है, एकदम से अच्छे वाले हार्मोन्स जो है रिलीज होते हैं एंड ही फील्स गुड। दूसरा साइकोलॉजिकल फैक्टर भी है, हमें ये वाली आवाज़ सुनना, ये रिसर्च में प्रूव्ड है कि इसके अंदर जो आवाज़ आती है क्रेपेटस की, ये जो कट निकलेगा वो साइकोलॉजिकली सेटिस्फाइंग है मेरे लिए, ह्यूमन बींग्स के लिए सेटिस्फाइंग है। वो हमारे ब्रेन मेथड में है कि ऐसी आवाज़ यानी कि रिलैक्स हो रहा है आप। हाँ, बस ये आवाज़ आ गई अब मैं ठीक हो जाऊंगा, क्योंकि उसकी धारणा ही वही है, वो चाहता ही वही है, वो सुनना ही वही चाहता है।